हेलो फ्रेंड्स, वेलकम टू माय यूट्यूब चैनल। इस वीडियो में मैं 22 बाई 65 का जो प्लान है, जो बिल्डिंग बन रही है, उसके बारे में आपको दिखाने जा रहा हूँ। ये सामने पोर्च नज़र आ रही है और राइट साइड में ड्राइंग रूम और उसकी चौखट लग रही है। काम चल रहा है। मैंने सोचा कि आपको वीडियो बना के आपके लिए अपलोड कर दूं। ये पोर्च में एंट्री कर रहे हैं। अब एंट्री करते ही थोड़ा छोड़ा हुआ है 4-5 फुट जगह। ये ड्राइंग रूम की राइट साइड में जो ड्राइंग रूम है उसका एंट्री डोर की चौखट लगी हुई है। ये पोर्च, ये मेन एंट्री है और ये किचन है और किचन की विंडो की चौखट नज़र आ रही है। ये मेन एंट्री यहाँ से होगी। मेन एंट्री करके ये लॉबी, राइट साइड में लॉबी है और लेफ़्ट साइड में ये ओपन किचन है। ये वाली यहाँ से यहाँ तक ये अंदर से विंडो की चौखट नज़र आ रही है। ये कॉलम दिए हुए हैं और ये पाइप दिया हुआ है जो ऊपर सैनिटरी पाइप। ये इसके साथ यहाँ से स्टेयरकेस अप जाएगी। ये वाली जगह छोड़ी हुई है बेडरूम और किचन के बीच में। ये बेडरूम है, उसकी एंट्री की चौखट नज़र आ रही है। ये सामने एक बेडरूम है। इधर राइट साइड में एक बाथरूम है। ये लॉबी की दीवार और ये लॉबी से ड्राइंग रूम की जो ओपनिंग होती है वो वाली नज़र आ रही है और वो विंडो की चौखट नज़र आ रही है, ड्राइंग रूम की विंडो जो है। और इधर राइट साइड में ड्राइंग रूम की जो एंट्री है उसकी डोर जो है उसकी चौखट नज़र आ रही है। वो पाइप नज़र आ रहा है जो सैनिटरी पाइप। ये भी सैनिटरी पाइप जो दो ऊपर को जा रहे हैं। कॉलम भी नज़र आ रहे होंगे आपको। ये साइड पे जो मसाला बनता है जिसको हम कहते हैं वो बन रहा है। ये लेवल पाइप पड़ा हुआ है, वाटर लेवल पाइप। आइए अब आपको लेफ़्ट साइड में जो बेडरूम बन रहा है उसका एंट्री करवाते हैं। ये सामने उसकी विंडो की चौखट है बेडरूम की। ये सामने बाथरूम की जो एंट्री होगी डोर, उसकी चौखट नज़र आ रही है। ये बेडरूम की चुनाई हो रही है सारी। ये एंट्री की डोर की चौखट नज़र आ रही है। ये वो बाथरूम है। ये पाइप, वर्टिकल पाइप ऊपर को जा रहे हैं। ऊपर ऊपर जब बाथरूम बनेगा तो उसके कनेक्शन के लिए ये कॉलम जा रहा है साथ में। ये बाहर ओपन नज़र आ रही है पीछे की तरफ बेडरूम की विंडो से, चौखाट से। आइए अब मैं आपको दूसरा बेडरूम दिखाता हूँ। ये लॉबी का बाथरूम है। चौखट लगी हुई है मेन डोर की, बाथरूम के डोर की। ये सेकंड बेडरूम है, उसकी डोर की चौखट लगी हुई है। ये सेकंड बेडरूम है, वो विंडो नज़र आ रही है, उसकी चौखट नज़र आ रही है और ये बाहर को जाने के लिए डोर जो होता है उसकी चौखट नज़र आ रही है। रेयर जो ओपन छोड़ा हुआ है
उसमें जाने के लिए ये डोर है। आइए अब रेयर ओपन की तरफ जाते हैं। राइट साइड में ये व्यू, लेफ्ट साइड में ये व्यू। ये बेडरूम, जो फर्स्ट बेडरूम मैंने आपको दिखाया उसकी विंडो नज़र आ रही है। ये सारा ओपन है। ये पाइप जा रहे हैं, वर्टिकल पाइप, कॉलम, ये सरिये नज़र आ रहे हैं। तो इस तरह कंस्ट्रक्शन होती है साइट पर। ब्रिक वर्क हो रहा है। जैसे जैसे काम आगे बढ़ेगा मैं नेक्स्ट वीडियो बनाकर अपलोड करता रहूँगा। अगर आप ऐसे वीडियो देखना चाहते हैं तो मेरे इस चैनल के प्लानर को सब्सक्राइब कर लीजिए और साथ में बेल आइकन का बटन दबा लीजिए, ताकि आगे जब भी मैं वीडियो बना के अपलोड करूँ अपने इस चैनल पर तो आपको नोटिफिकेशन आ जाएगा। इस वीडियो में इतना ही। थैंक्स फॉर वॉचिंग दिस वीडियो।